हाँ सर, आप क्या कहना चाहते हैं हारने के बाद? बंद कर दे इसको यार। क्यों, क्या हुआ? बंद इसकी भैंस की हमसे तेज जाएगा। रेस हो जाए एक रेस। नहीं, इसकी पहली हवा खराब होगी, बट ठीक है करते रहे। आजा भाई, लेट्स गो। 3 2 1 स्टार्ट। पूरे भैंस की। नहीं नहीं हाँ सर, आप क्या कहना चाहते हैं? भाई मैं ये कहना चाहता हूँ यार, मेरे ना फीते खुल गए थे भाई। अबे क्यों झूठ बोल रहा है यार, सुबह से खुले हुए थे ये तो। हो जा फिर एक और हो जा। हाँ, आजा हो जा, आजा। 3 2 अबे ओ रुक जा भाई, रुक जा। अबे आराम से। देख इसको, अबे गिनती तो पूरी होने दे। अबे जीत गया भाई, जीत गया।